लेट्स डिस्कस स्ट्राइडर। तो इसको हम 7 हेडिंग्स में देखेंगे। फर्स्ट इंट्रोडक्शन, सेकंड टाइप्स, थर्ड ग्रुपिंग, फोर्थ इडियोलॉजी, फिफ्थ मैनेजमेंट, सिक्स्थ इन्वेस्टिगेशन एंड सेवंथ ट्रीटमेंट। तो फर्स्ट इंट्रोडक्शन, क्या होता है स्ट्राइडर? नॉइजी रेस्पिरेशन होता है जो प्रोड्यूस होता है टर्बुलेंट एयर फ्लो से, नैरोड एयर पैसेज के थ्रू। और ये ऑकर हो सकता है किस किस फेस में? इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर हो सकता है, एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर और बाइफेसिक स्ट्राइडर। तो ये इसके टाइप्स हैं। इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर ना प्रोड्यूस होता है ऑब्स्ट्रक्टिव रीजन ऑफ सुप्राग्लॉटिस में या फेरिंग्स में। इसका एग्जांपल है लैरिंगोमेलेशिया या रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस। दूसरा एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर प्रोड्यूस होता है थोरैसिक ट्रैकिया के लीजन में या प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रोंकाई के लीजन्स में। इसका एग्जांपल है ब्रोंकियल फॉरेन बॉडी और ट्रैकियल स्टेनोसिस। देन थर्ड बाइफेसिक स्ट्राइडर होता है रीजन्स ऑफ ग्लॉटिस में या सब ग्लॉटिस में या फिर सर्वाइकल ट्रैकिया में। इसका एग्जांपल है लैरिंजियल पैपिलोमास, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस या सब ग्लॉटिस स्टेनोसिस में। थर्ड ग्रुपिंग किस बेसिस पे है? इसकी इडियोलॉजी की बेसिस पे भी ये डिवाइड किया गया है। फर्स्ट कॉन्जेनाइटल होता है ये और सेकेंड एक्वायर्ड। तो कॉन्जेनाइटल में कौन कौन सा आ जाएगा? लैरिंगोमेलेशिया आ जाएगा, लैरिंजियल वेब, देन थर्ड फोकल कॉर्ड पैरालिसिस एंड फोर्थ टंग एंड जॉ एबनॉर्मेलिटीज़। एक्वायर्ड में अगेन दो टाइप्स के होंगे, फर्स्ट ए फेब्रिल और सेकेंड फेब्राइल। तो ए फेब्राइल में इंजुरी आ सकता है फॉरेन बॉडी से, थर्ड लैरिंजियल ईडिमा या फोर्थ एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी। एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी क्या होता है? एबनॉर्मल ग्रोथ होती है फेरेंजियल और पैलेटाइन टॉन्सिल की। नाउ सेकेंड फेब्राइल एक्वायर्ड स्ट्राइडर किसके लिए वजह से हो सकता है? एपिग्लॉटाइटिस की वजह से हो सकता है, रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस एंड पेरिटॉन्सिलर एब्सेस। तो एपिग्लॉटिस अगर इन्फ्लेम हो गया है या रेट्रोफेरेंजियल स्पेस में एब्सेस हो गया या पेरिटॉन्सिलर स्पेस में एब्सेस हो गया तो। नाउ फोर्थ इटियोलॉजी क्या होती है इसकी? ये 7 हेडिंग्स में है। फर्स्ट नोज, सेकेंड टंग, थर्ड मैंडिबल, फोर्थ फेरिंग्स, फिफ्थ लैरिंग्स, सिक्स्थ ट्रैकिया एंड ब्रोंकाई एंड सेवंथ लीजन्स आउटसाइड रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। तो फर्स्ट नोज़ में जो होता है ना, तो कोइनल अट्रेसिया अगर हो जाता है न्यूबॉर्न में तो उसकी वजह से हो जाता है स्ट्राइडर। कोइनल अट्रेसिया मतलब क्या? पोस्टीरियर नेरीज की जो नैरोइंग हो जाती है वो। सेकेंड टंग में कैसे होता है? मैक्रोग्लॉसिया अगर हो जाता है क्रेटिनिज्म के कारण यानी थायराइड डेफिशिएंसी के कारण, अगर टंग का साइज़ बढ़ जाता है तो उस कंडीशन में, या डर्मेटॉइड हो जाता है, डर्मोइड हो जाता है बेस ऑफ टंग में, या लिंगल थायराइड हो जाता है तो उस कंडीशन में। नाउ थर्ड मैंडिबल की वजह से कैसे हो सकता है? माइक्रोग्नेथिया हो जा सकता है तो दैट इज़ लोअर जॉ नॉर्मल से छोटी रहती है तब, या पियरे रॉबिन सिंड्रोम में यानी कि अंडर डेवलप्ड जॉ रहता है या बैकवर्ड टंग रहता है, उसके साथ बैकवर्ड टंग का डिस्प्लेसमेंट हो जाता है और अपर एयरवे का ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। फेरिंग्स में कैसे हो सकता है? फेरिंग्स में या तो एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी से या रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस से। नाउ लैरिंग्स में कैसे हो सकता है? उसमें कॉन्जेनाइटल होगा, इन्फ्लेमेटरी, नियोप्लास्टिक, ट्रॉमेटिक और न्यूरोजेनिक। ये 5 हेडिंग्स में देखेंगे। तो लैरिंग्स में कॉन्जेनाइटल क्या हो सकता है? लैरिंजियल वेब या लैरिंगोमेलेशिया हो सकता है। इन्फ्लेमेटरी में क्या हो सकता है? एपिग्लॉटाइटिस हो सकता है उसमें, या लैरिंजोट्राइकाइटिस हो सकता है। नियोप्लास्टिक में क्या हो सकता है? कार्सिनोमा हो सकता है एडल्ट्स में, या जुवेनाइल मल्टीपल पैपिलोमाज हो सकते हैं। नाउ फोर्थ ट्रॉमेटिक में क्या हो सकता है? लैरिंग्स की इंजरीज हो सकती है या फॉरेन बॉडीज आ सकती है। फिफ्थ न्यूरोजेनिक में क्या हो सकता है? लैरिंजियल पैरालिसिस हो सकता है एक्वायर्ड लीजन्स के कारण। एंड सिक्स्थ मिसलेनियस भी है, टीटनेस वगैरह। नाउ ट्रैकियस एंड ब्रोंकाई, ट्रैकिया एंड ब्रोंकाई सिक्स्थ हेडिंग है, तो इसमें भी 4 हेडिंग्स आएंगी इसके अंदर, कॉन्जेनाइटल, इन्फ्लेमेटरी, नियोप्लास्टिक एंड ट्रॉमेटिक। तो कॉन्जेनाइटल में अट्रेसिया हो सकता है ट्रैकिया का, स्टेनोसिस हो सकता है और ट्रैकियोमेलेशिया भी हो सकता है। इन्फ्लेमेटरी में ट्रैकियो ब्रोंकाइटिस हो सकता है, ट्रैकिया और ब्रोंकाई दोनों का इन्फ्लेमेशन। और थर्ड नियोप्लास्टिक में क्या हो सकता है? ट्रैकिया में ट्यूमर्स आ सकते हैं। देन फोर्थ ट्रॉमेटिक में क्या आ सकता है? फॉरेन बॉडी आ सकती है, स्टेनोसिस हो सकता है ट्रैकिया का, मतलब नैरोइंग हो गई उसकी जब प्रोलॉन्ग ट्यूबेशन करे या ट्रैकियोस्टोमी करे उसके कारण। नाउ सेवंथ लीजन्स आउटसाइड रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कौन कौन सा होता है? कॉन्जेनाइटल या तो इन्फ्लेमेटरी या ट्रॉमेटिक या ट्यूमर्स। तो 4 हेडिंग्स आएंगी। कॉन्जेनाइटल में क्या वस्कुलर रिंग्स रह सकती है जो कि स्ट्राइडर कॉज करती है और डिस्फेजिया कॉज करती है, या तो ईसोफेजियल अट्रेसिया हो सकता है, ईसोफेगस का नैरोइंग डाउन हो गया, या
ट्रैकिया और ईसोफेगस के बीच में फिस्टुला फॉर्म हो गया, ट्रैकियो ईसोफेजियल फिस्टुला, ये भी हो सकता है ना। इन्फ्लेमेटरी में क्या हो सकता है, रेट्रोफेरेंजियल और रेट्रो ईसोफेजियल एब्सेस आ सकता है, रेट्रोफेरेंजियल स्पेस में एब्सेस या फिर ईसोफेगस के पीछे में एब्सेस ना। ट्रॉमेटिक में क्या फॉरेन बॉडी आ सकती है ईसोफेगस में, सेकेंडरी ट्रैकियल कंप्रेशन हो जाता है जिसके कारण, और ट्यूमर्स भी आ सकते हैं, मासेस नेक में दिख सकते हैं उसके कारण ना। फिफ्थ मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट में हम कौन कौन सी हेडिंग्स पे देखेंगे, फर्स्ट हिस्ट्री है, देन सेकेंड फिजिकल एग्जामिनेशन है। तो हिस्ट्री में क्या टाइम ऑफ ऑनसेट देखते हैं, फर्स्ट सेकेंड मोड ऑफ ऑनसेट, थर्ड ड्यूरेशन, फोर्थ रिलेशन टू फीडिंग, फिफ्थ साइनोटिक स्पेल्स, सिक्स्थ एस्पिरेशन या इंजेक्शन ऑफ फॉरेन बॉडी, एंड सेवन्थ लैरेंजियल ईडिमा। ये 7 हेडिंग्स में देखें, सॉरी लैरेंजियल ट्रॉमा है। तो फर्स्ट टाइम ऑफ ऑनसेट पूछना है इससे कि कॉज कॉन्जेनिटल है या एक्वायर्ड है, सेकेंड मोड ऑफ ऑनसेट सडन है या ग्रेजुअल और प्रोग्रेसिव है, ये पूछना है। तो सडन ऑनसेट मोस्टली फॉरेन बॉडी या ईडिमा में होता है, और ग्रेजुअल ऑन प्रोग्रेसिव लैरिंगोमैलेशिया और जुवेनाइल पेपिलोमास ये सब में होता है ना। ड्यूरेशन शॉर्ट है कि लॉन्ग है, ये पूछना है। तो शॉर्ट फॉरेन बॉडी ईडिमा या इन्फेक्शंस में होता है, और लॉन्ग ड्यूरेशन लैरिंगोमैलेशिया और लैरिंजियल स्टेनोसिस मतलब लैरिंग्स की नैरोइंग वगैरह हो जाती तब होता है, सबग्लॉटिक हिमेंजियोमा में होता है, या टंग और जॉ की एनोमलीज में होता है ना। रिलेशन टू फीडिंग ये आता है, अगर लैरिंजियल पैरालिसिस में एस्पिरेशन हो जाता है तो उस कंडीशन में, और ईसोफेजियल अट्रेसिया अगर हो जाता है तो वस्कुलर रिंग रहती है तो फीडिंग में दिक्कत आ सकती है, फॉरेन बॉडी अगर रहेगी ईसोफेगस में तो भी दिक्कत आएगी। नाउ फोर्थ देख लिया। फिफ्थ साइनोटिक स्पेल्स, साइनोटिक स्पेल्स मतलब क्या होता है, बेबी के लिप्स और स्किन ना ज़्यादा ब्लू दिखता है यूजुअल से, और ब्रीथिंग डीपर और फास्टर हो जाती है साइनोटिक स्पेल्स के टाइम पे। तो ये इंडिकेट करता है एयरवे मेंटेनेंस की नीड को, एयरवे मेंटेनेंस करना पड़ता है अगर साइनोटिक स्पेल्स आ रहे हैं तो। सिक्स्थ फिर एस्पिरेशन या इंजेक्शन ऑफ फॉरेन बॉडी, उसको भी चेक करना होता है। नाउ सेवन्थ लैरिंजियल ट्रॉमा, लैरिंजियल ट्रॉमा की भी हिस्ट्री लेनी होती है, ब्लंट इंजरीज नहीं है लैरिंग्स में कहीं, और इंट्यूबेशन या एंडोस्कोपी की हिस्ट्री तो नहीं है ना। सेकेंड फिजिकल एग्जामिनेशन, फिजिकल एग्जामिनेशन में क्या क्या करते हैं, फर्स्ट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को चेक करता है, सेकेंड टाइप को नोट करता है, टाइप ऑफ स्टाइडर कौन सा है, थर्ड एसोसिएटेड कैरेक्टरिस्टिक नोट करता है, फोर्थ एसोसिएटेड फीवर, फिफ्थ चेक करता है प्रोन पोजीशन में रख के, सिक्स्थ सीक्वेंशियल ऑस्कल्टेशन, एंड सेवन्थ लैरिंगोस्कोपी। तो फर्स्ट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को चेक करने के लिए रिसेशन देखते हैं, सुप्रास्टर्नल, नॉच, स्टर्नम ये सब में। नाउ टाइप ऑफ स्ट्राइडर को देखते हैं कि कौन सा है, वो इंडिकेट करता है प्रोबेबल साइट ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन को, जैसे हमने स्टार्टिंग में देखा था कि अलग अलग टाइप्स किस किस वजह से होते हैं तो उसकी वजह से पता चल जाता है। नाउ थर्ड नोट एसोसिएटेड कैरेक्टरिस्टिक्स, तो उसके साथ और कुछ कैरेक्टरिस्टिक तो नहीं आ रही है, इसमें 4 चीज़ें नोट करना होता है, स्नोरिंग, गर्गलिंग साउंड, क्राई या एक्सपायरेटरी वीज। तो स्नोरिंग या स्नोटिंग साउंड आ रहा है तो नेजल या नेजोफेरेंजियल कॉज हो सकता है, गर्गलिंग साउंड आ रहा है और मफल्ड वॉइस आ रही है तो फेरेंजियल कॉज हो सकता है, होर्स क्राई या वॉइस से रिलेटेड कुछ कॉज आ रहा है सिम्टम तो लैरिंजियल कॉज वोकल कॉर्ड्स में हो सकता है, क्राई नॉर्मल होती है लैरिंगोमैलेशिया में और सबग्लॉटिक स्टेनोसिस में, एक्सपायरेटरी वीज आ रहा है तो ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। नाउ फोर्थ एसोसिएटेड फीवर को भी चेक करना होता है, ये इंडिकेट करता है इन्फेक्टिव कंडीशन को, एग्जाम्पल एक्यूट लैरिंजाइटिस में या एपिग्लोटाइटिस में। देन फिफ्थ चेक करता है प्रोन पोजीशन में रख के कि स्टाइडर को चेक करता है लैरिंगोमैलेशिया का, माइक्रोग्नेथिया का, माइक्रोग्नेथिया या इन सब का, वो ना डिसअपियर हो जाता है प्रोन पोजीशन में अगर रखो तो, इसलिए इसको भी चेक करना होता है। मैक्रोग्लॉसिया के केस में भी अगर स्टाइडर होता है तो वो डिसअपियर हो जाता है। नाउ सीक्वेंशियल ऑस्कल्टेशन, सीक्वेंशियल ऑस्कल्टेशन करते हैं अनएडेड ईयर के साथ और स्टेथोस्कोप के साथ, नोज़ में, माउथ, ओपन माउथ में, नेक में और चेस्ट में, जिससे कि लोकलाइज कर लेते हैं हम प्रोबेबल साइट ऑफ ऑरिजिन ऑफ स्टाइडर को कि ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है। देन सेवन्थ लैरिंगोस्कोपी में इनडायरेक्ट करते हैं या फ्लेक्सिबल फाइबर ऑप्टिक करते हैं। तो फर्स्ट इनडायरेक्ट लैरिंगोस्कोपी ईजिली की जा सकती है इन्फेंट्स और चिल्ड्रन में, सॉरी एडल्ट्स में, और जो कि इन्फेंट्स और चिल्ड्रन में फ्लेक्सिबल फाइबर ऑप्टिक लैरिंगोस्कोपी की ज़रूरत होती है।
तो ये टॉपिकल एनेस्थीसिया के अंडर करता है फ्लेक्सिबल फाइबर ऑप्टिक लैरिंगोस्कोपी को, नोज नेरोफेरिंक्स और लैरिंक्स का एग्जामिनेशन करता है इससे। और लैरिंगोमेलेशिया का डायग्नोसिस हो जाता है, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस, ये सब का डायग्नोसिस किया जा सकता है, जो भी लैरिंक्स की कॉन्जेनिटल एबनॉर्मलिटी है। नाउ हम देखते हैं इन्वेस्टिगेशंस क्या करते हैं सिक्स हेडिंग। तो इन्वेस्टिगेशंस में एक्सरे चेस्ट करता है, सेकंड सॉफ्ट टिश्यू व्यू ऑफ नेक, थर्ड सीटी स्कैन, फोर्थ एंजियोग्राफी एंड फिफ्थ ईसोफेजियोग्राम। तो फर्स्ट एक्सरे चेस्ट करते हैं इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी फेसेस में, जिससे कि रेडियोलिसेंट फॉरेन बॉडीज़ डायग्नोज हो जाए। देन सेकंड सॉफ्ट टिश्यू व्यू ऑफ नेक देखते हैं, लेटरल और पीए व्यू देखते हैं इसका, जो फॉरेन बॉडीज़ को डायग्नोज करने में हेल्प करता है। सीटी स्कैन करते हैं कॉन्जेनिटल वस्कुलर एनोमलीज देखने के लिए। देन एंजियोग्राफी करते हैं वस्कुलर एनोमलीज देखने के लिए ऑपरेशन से पहले। देन ईसोफेगोग्राम करते हैं। ईसोफेगोग्राम मतलब सीरीज ऑफ एक्सरे पिक्स होता है ईसोफेगस का, जो लिया जाता है आफ्टर पेशेंट ड्रिंक्स लिक्विड कंटेनिंग बैरियम सल्फेट का लिक्विड वो ड्रिंक करता है उसके बाद। तो ईसोफेगोग्राम की ज़रूरत हो सकती है ट्रैकियोब्रोंकियल फिस्टुला के लिए, ट्रैकिया और ब्रोंकस के बीच में अगर फिस्टुला फॉर्म हो गया, या अबरेंट वेजल्स के केस में। अबरेंट मतलब क्या, एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड से अलग, जो मतलब एबनॉर्मल वेजल्स है उसके लिए। या ईसोफेगस का अगर एट्रेसिया हो गया है, नैरोइंग हो गया तो। ना सेवन्थ, ट्रीटमेंट क्या होता है, कॉज के अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट होता है डायग्नोसिस के बाद, जो भी कॉज है उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि स्टाइलर एक खुद तो डिसीज़ है नहीं, वो एक फिजिकल सिम्टम होता है, तो किस चीज़ का सिम्टम है वो हमको डायग्नोस करना होता है और फिर उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट देते हैं। सो ये था स्टाइलर के बारे में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।